नमस्कार, आप देख रहे हैं जेएमडी न्यूज मौसम समाचार में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज के मौसम समाचार में जानेंगे कैसा रहेगा मौसम का हाल आपके राज्य आपके शहर में। साथ ही दोस्तों जानेंगे देश भर में बने मौसमी सिस्टम के बारे में और देखेंगे क्या ये मौसमी सिस्टम हमारे देश के अंदर बारिश और बर्फबारी कर सकते हैं आने वाले दिनों के अंदर। तो चलिए दोस्तों एक नजर डाल लेते हैं देश भर में बने मौसमी सिस्टम के ऊपर। एक ताजा पश्चिमी विक्षोभ जम्मू और कश्मीर के आसपास क्षेत्र पर स्थित है। इसी के साथ एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बांग्लादेश के ऊपर बना हुआ है। साथ ही महाराष्ट्र के ऊपर भी एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र देखा जा सकता है। तो दोस्तों आज के मौसम समाचार बताने से पहले हम आपसे अनुरोध करेंगे कि आप लोग हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आप कौन से राज्य में रहते हैं और आपके राज्य में मौसम का क्या हाल बना हुआ है। क्योंकि दोस्तों कमेंट करने वाले व्यूअर्स में से हम चूज करेंगे कुछ लकी व्यूअर को और उनको देंगे एक अमेजिंग और सरप्राइज गिफ्ट हमारी तरफ से। दोस्तों अगर आप लोग भी जीतना चाहते हैं कि अमेजिंग मौसम और कूल गिफ्ट तो प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आप कौन से राज्य में रहते हैं और आपके राज्य में मौसम का क्या हाल बना हुआ है। साथ ही दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए और हाँ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए अगर आप लोग भी इसी प्रकार के लेटेस्ट मौसम खबरें मौसम समाचार से अपडेट रहना चाहते हैं। तो पहले मौसम खबर का रुख कर निकल के आ रही उत्तराखंड से। जी हाँ दोस्तों उत्तराखंड में जारी रहेगा ठंड का कहर। मौसम विभाग ने 4 जिलों में जताई बर्फबारी की आशंका। उत्तराखंड में पिछले कुछ दिनों से बारिश और बर्फबारी के कारण जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। इसके साथ ही अभी भी लोगों को ठंड से निजात मिलने वाली नहीं है। मौसम विभाग ने राज्य के अधिकतर हिस्सों में बर्फबारी की संभावना जताई है। मौसम विभाग के निदेशक विक्रम सिंह ने जानकारी देते हुए बताया कि 16 जनवरी तक चमोली, उत्तरकाशी, पिथौरागढ़ और रुद्रप्रयाग आदि जिलों में बर्फबारी हो सकती है। इसके साथ निचले इलाकों में हल्की बारिश होने की भी आशंका जताई गई है। वही मौसम विभाग का कहना है कि कई जिलों में मौसम साफ रहेगा। राज्य के अधिकतर क्षेत्रों में दिन का तापमान 3 से 4 डिग्री तक बढ़ सकता है। अगली मौसम खबर का रुख कर निकल गया है मौसम विभाग की तरफ से। जी हाँ दोस्तों मौसम विभाग की चेतावनी 48 घंटे बाद फिर गिरेगा तापमान। उत्तरी कर्नाटक से मध्य महाराष्ट्र बनी दोलिनाकार जिले में भी देखने को मिल रहा है। यही वजह के अंचल से ठंड अचानक गायब हो गई है। रविवार को तापमान थोड़ा और बढ़ गया। सोमवार को ठंड से अच्छी राहत मिल गई है। रात का तापमान करीब 15 डिग्री पहुंच गया है। बीते माह भर में पहली बार रात का तापमान इतना ज्यादा पहुंचा है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो अगले 48 घंटों में मौसम ऐसा ही रहेगा। न्यूनतम तापमान में हल्की गिरावट आएगी। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि मध्य और दक्षिण भारत में ठंड का सीधा असर उत्तरी छत्तीसगढ़ से आने वाली हवाओं पर निर्भर करता है। अगली मौसम खबर का रुख कर निकल के आ रही है हरियाणा से। जी हाँ दोस्तों मौसम विभाग का हाई अलर्ट। हरियाणा में शीतलहर ने बढ़ाई सर्दी। मौसम में उतार चढ़ाव जारी है। सोमवार को अच्छी धूप खिली लेकिन तेज शीतलहर चलने के कारण मौसम का मिजाज बदल गया है। ठंडी हवा चलने से ठिठुरन बढ़ गई है। शाम तक मौसम साफ रहा। मौसम विभाग के मुताबिक आगामी 2 दिन तक मौसम साफ रहने और सुबह के समय हल्का कोहरा छाने के आसार है। अगली मौसम खबर का रुख कर निकल के आ रहे मौसम विभाग की तरफ से। जी हाँ दोस्तों मौसम विभाग की चेतावनी राज्य के पहाड़ी जिलों में अगले 24 घंटे में हो सकता है हिमस्खलन। उत्तराखंड में पिछले कुछ दिनों से मौसम का मिजाज बदला हुआ दिखाई दे रहा है। बारिश और बर्फबारी के कारण राज्य में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। इसके साथ ही मौसम विभाग के द्वारा अगले 24 घंटों में हिमस्खलन की चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग के निदेशक विक्रम सिंह ने जानकारी देते हुए बताया कि राज्य के ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फबारी और मैदानी इलाकों में बारिश हो सकती है। इसके साथ ही राज्य के 4 पहाड़ी जिलों में अगले 24 घंटों में भारी बारिश और हिमस्खलन होने की चेतावनी जारी की है। वही केदारनाथ धाम में शनिवार को सारा दिन रुक रुक कर बर्फबारी होती रही। इससे केदारनाथ में आधा फीट तक नई बर्फ जम गई। इसके साथ ही धाम में तापमान में भारी गिरावट दर्ज की गई है। अगली मौसम खबर का रुख कर निकल के आ रही छत्तीसगढ़ से। जी हाँ दोस्तों मौसम विभाग की चेतावनी 3 दिनों में फिर हो सकती है बारिश। छत्तीसगढ़ के अलग अलग जिलों में शीतलहर जारी है। बीते 2 दिनों से ठंड में कुछ कमी आई है लेकिन अभी भी प्रदेश के कई जिलों में काफी ठंड पड़ रही है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में 3 दिनों के भीतर फिर से बारिश हो सकती है। इसे लेकर विभाग द्वारा लोगों को सतर्क रहने की चेतावनी दी गई है। छत्तीसगढ़ में पेथाई तूफान के बाद काफी कड़ाके की ठंड पड़ रही है। बीते 2 दिनों से हालांकि मौसम में बदलाव आ गया है मगर अभी भी प्रदेश के कई जिलों में काफी ठंड पड़ रही है। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार 3 दिनों के भीतर प्रदेश में बारिश की संभावना जताई गई है क्योंकि जम्मू कश्मीर में पश्चिमी विक्षोभ आने वाला है। अगली मौसम खबर का रुख कर निकल के आ रही मध्य प्रदेश से। जी हाँ दोस्तों कश्मीर में बर्फबारी से मध्य प्रदेश में शीतलहर ऐसा रहेगा मौसम का हाल। हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर के कई हिस्सों में जोरदार बर्फबारी होने के कारण मौसम में ठंडक घुलने लगी है। मौसम विभाग के अनुसार बर्फबारी से मैदानी इलाकों में पारा 3 डिग्री तक पहुंच सकता है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल सहित राज्य के कई हिस्सों में सर्द हवाओं ने ठिठुरन बढ़ा गई है। राज्य में खुजराहो सबसे ठंडा स्थान रहा। मौसम विभाग के अनुसार उत्तर भारत में बड़ी ठंड और बर्फीली हवा के चलने से राज्य में ठंड का असर बढ़ा है। मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि राज्य में आने वाले अगले 7 दिनों में ठंड का असर और बढ़ने का अनुमान है। आज सोमवार को भोपाल का न्यूनतम तापमान 2.0 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। अगली मौसम खबर का रुख कर निकल के आ रही पंजाब से। जी हाँ दोस्तों मौसम की करवट और हल्की बूंदाबांदी के बाद साफ हुई शहर की हवा। प्रदूषण के स्तर में सुधार। मौसम की करवट और हल्की बूंदाबांदी के बाद चंडीगढ़ में प्रदूषण स्तर काफी कम हो गया है। बूंदों से हवा साफ हो गई है। रविवार को एयर क्वालिटी इंडेक्स AQI 140 तक आ गया जबकि 5 दिन पहले AQI 360 से अधिक हो गया था जो खराब की स्थिति को बताता है। तापमान कम होने के साथ ही प्रदूषण स्तर भी बढ़ने लगा था। अब फिर से संतोषजनक स्थिति में आ गया है। चंडीगढ़ में प्रदूषण बढ़ने का मुख्य कारण वाहनों से निकलने वाला धुआं भी है। अगली मौसम खबर का रुख कर निकल के आ रही है हरियाणा से। जी हाँ दोस्तों हरियाणा में मौसम विभाग की चेतावनी सुबह शाम कोहरा छाने की संभावना। पश्चिमी विक्षोभ का आंशिक प्रभाव के कारण कुछ जगहों पर हल्की बूंदाबांदी होने से हिसार में सर्दी बढ़ी है मगर अब मौसम साफ हो सकता है। सोमवार को अधिकतम तापमान 17.5 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 5.0 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। अगर बीते शनिवार से तुलना करें तो सोमवार को न्यूनतम और अधिकतम तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है कि उत्तर पश्चिमी हरियाणा में कई स्थानों पर ठंड रहने की संभावना है। अगली मौसम खबर का रुख कर निकल के आ रही है केरल से। जी हाँ दोस्तों मानसून ने केरल में दे दी दस्तक। गर्मी से उत्तर भारत को अभी राहत नहीं। मौसम विभाग ने चेतावनी
बताया। भारतीय मौसम विभाग ने बताया कि दक्षिण पश्चिमी मानसून अपने तय समय से 3 दिन पहले केरल पहुंच गया है। भारतीय मौसम विभाग IMD ने बताया कि मध्य अरब सागर, केरल के शेष हिस्सों, तटीय और दक्षिणी आंध्र कर्नाटक के हिस्सों, पूर्व मध्य और पूर्वोत्तर बंगाल की खाड़ी के हिस्सों और पूर्वोत्तर राज्य में कुछ भागों में अगले 48 घंटों के दौरान मानसून के आगे बढ़ने की स्थितियां अनुकूल है। दक्षिणी राज्य में मानसून पहुंचना देश में 4 माह तक चलने वाले बारिश के मौसम की शुरुआत का प्रतीक है। मौसम विभाग ने कहा कि आज दक्षिण पश्चिमी मानसून दक्षिण पूर्व अरब सागर, कोमोरिन मालदीव क्षेत्र, पूरे लक्षद्वीप, केरल में अधिकांश हिस्सों, तमिलनाडु के कुछ हिस्सों और बंगाल के मध्य और पूर्वोत्तर खाड़ी के कुछ हिस्सों में आगे बढ़ गया है। इससे दक्षिण पश्चिमी मानसून तय समय से 3 दिन पहले मंगलवार को केरल पहुंच गया है। देश में मानसून पहुंचने की आधिकारिक तारीख 1 जून है और इसे पूरे देश में सक्रिय होने में 1.5 महीने का समय लगता है। तो दोस्तों, आज के मौसम समाचार में बस इतना ही। अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज रेड वाले बटन को दबा के आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। साथ ही दोस्तों, बेल वाले आइकन को भी दबा दें ताकि आप लोग देख पाए इसी प्रकार के बेहतर मौसम खबरें, मौसम समाचार सबसे पहले। और हाँ दोस्तों, वीडियो को एक लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। तो मिलते हैं नई वीडियो में नई मौसम खबर के साथ। तब तक देखते रहिए जेएमडी न्यूज चैनल को।